हेलो एंड वेलकम दोस्तों। आज हमारे ब्लॉग का डे 6 है। तो आज हम लोग पहुंच गए हैं केवटी वाटरफॉल। तो हम लोग यहाँ आए थे घूमने। तो हमने देखा पानी बहुत ही बढ़िया और हरियाली बहुत ज़्यादा है। व्यू भी बहुत अच्छा आ रहा है। आप लोग बताएं कमेंट करके आपको कैसा लगा व्यू। और हमारे साथ हमारे दो मित्र मंडली भी हैं। ये हैं फोटोग्राफर और ये हमारे साथ कैमरामैन भी है। नहीं ये हमारे कैमरामैन नितिन, ये हमारे बहुत फोटोग्राफर अच्छा रहा है। पीयूष। हमारे वॉइस तो आप कहाँ आए हैं, कुछ बताना चाहेंगे? हम केवटी फॉल आए हैं क्योंकि हम लोग वहाँ टोंस वाटरफॉल नहीं जा पाए। वहाँ पे पुलिस ने मना कर दिया था, इसलिए हम लोग केवटी भाग आए। और यहाँ पे नज़ारा काफ़ी अच्छा है, जैसे कि आप देख सकते हैं।